हेलो फ्रेंड, फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। अगर आप भी सोच रहे हो अपने नाम के रिंगटोन बनाना, दोस्तों सोचिए कैसा लगेगा अगर आप चार लोगों के बीच में खड़े हो और आपके मोबाइल में बोरिंग ट्रिंग ट्रिंग की बजाय आपके नाम के रिंगटोन बजे। दोस्तों उस वक्त आपका इंप्रेशन ही कुछ और होगा और वो भी आपसे पूछेंगे दोस्त बताना यार कैसे किया है। अब आपको ये करना कैसे दोस्तों ये बताऊंगा मैं आपको अपने इस वीडियो में, लेकिन दोस्तों आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, आगे नहीं बढ़ाना है। तो चलता है, स्टार्ट करते हैं दोस्तों। लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाकर यहाँ से सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे का बटन दबा दीजिए, यहाँ पे ऑल कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि हमारे चैनल पर डलने वाली कोई सी भी वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है चैनल को सब्सक्राइब तो आप सब लोगों ने कर ही लिया होगा, वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा और बेल आइकन को प्रेस भी कर दिया होगा। तो अब आ जाते हैं हम अपने टॉपिक पर कि आपको अपने नाम के रिंगटोन बनाना कैसे हैं। तो सबसे पहले ओपन कर लेते हैं हम अपने एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कहाँ से करना है, ये आपको कहाँ पे मिलेगी, ये सब मैं बताऊँ आपको वीडियो के एंड में, और मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूँगा दोस्तों। तो हमारी एप्लीकेशन ओपन होने के बाद इसका इंटरफेस हमें कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो अब हमें करना क्या है दोस्तों, सबसे पहले हमें क्रिएट रिंगटोन पे क्लिक करना है। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे हमें क्रिएट रिंगटोन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो हमें क्रिएट रिंगटोन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों अब हमें करना क्या है दोस्तों, अब हमें यहाँ पे क्लिक करना है ऐड प्रीफिक्स पे। देख सकते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे ऐड प्रीफिक्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो मैं ऐड प्रीफिक्स पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों इससे क्या होगा, हमारे नाम के आगे कुछ भी वर्ड लगा सकते हैं हम। जैसे मान लीजिए आपका नाम है रवि, तो आप उसके नाम के आगे हाय रवि, हेलो रवि, मिस्टर रवि, डॉक्टर रवि, ऐसा कुछ लगा सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ पे नॉन भी कर सकते हैं। अगर आप नॉन कर देंगे तो आपके नाम के आगे कुछ भी नहीं बोलेगा दोस्तों। तो मैं यहाँ पे हाई लगा देता हूँ दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे हाई लगा दिया है। अब इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं अपने नाम की। आपको यहाँ पे अपना नाम डाल देना है, तो मैं यहाँ पे रवि डाल देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे रवि डाल दिया दोस्तों। अब इसके बाद क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पे फिर से ऐड प्रीफिक्स पे क्लिक करना है। तो हम फिर से ऐड प्रीफिक्स पे क्लिक कर देते हैं। अगर आप कुछ भी नहीं रखना चाहते हैं अपने नाम के बाद, तो आप यहाँ पे नॉन कर दीजिए ऊपर की ओर। अगर आप रखना चाहते हो तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, आप इस तरह से भी रख सकते हैं। अब मान लीजिए मैं यहाँ पे रखता हूँ प्लीज़ पिकअप कॉल, तो ये हमारा वर्ड बन जाएगा हाय रवि प्लीज़ पिकअप कॉल। इस तरीके से बोलेगा, हाय रवि प्लीज़ पिकअप कॉल, या आप जो भी नाम है आपका उस तरीके से बोले। तो मैं यहाँ पे कोई भी एक ऑप्शन सिलेक्ट कर लेता हूँ दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया प्लीज़ रिसीव योर कॉल। तो मैंने यहाँ पे प्लीज़ रिसीव योर कॉल कर लिया है। तो दोस्तों अब ये हमारा वर्ड बन गया है हाय रवि प्लीज़ रिसीव योर कॉल, हाय रवि प्लीज़ रिसीव योर कॉल। मैं आपको सुना देता हूँ दोस्तों। ये आपका वॉल्यूम भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे वॉल्यूम का ऑप्शन है, आप वॉल्यूम कम या ज़्यादा कर सकते हैं दोस्तों। तो अब मैं आपको सुना भी देता हूँ यहाँ पे इस तरह से बोलेगा। तो इस तरीके से हमारा ये बोलेगा दोस्तों। और मैं आपको बता दूँ दोस्तों, आप यहाँ से आपका रिंगटोन सुन सकते हैं, यहाँ से सेव कर सकते हैं और यहाँ से शेयर कर सकते हैं दोस्तों। इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शन भी दिखाई दे रहे हैं आपको, स्पीकर, सेव और शेयर का। तो दोस्तों मैं यहाँ से सेव कर लेता हूँ इसे। मैंने इसे सेव कर लिया है और आप चाहे तो यहाँ से शेयर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है दोस्तों, आपको यहाँ से आप शेयर भी कर सकते हैं, यहाँ से आप शेयर कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके डाउनलोड की। आपको ये डाउनलोड कैसे करना है दोस्तों, आपको जाना है आपके प्ले स्टोर में, और प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर की ओर सर्च मारना है FDMR। जैसे आप FDMR सर्च मारेंगे दोस्तों, आपको ये वाली एप्लीकेशन दिखाई देगी तीसरे या चौथे नंबर पे। देख सकते हैं दोस्तों, आपको ये वाली एप्लीकेशन दिखाई देगी। आपको ये वाली एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है दोस्तों। तो दोस्तों मुझे कमेंट करके जरूर बताएं आपको हमारी वीडियो कैसे लगी, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए